आपके पार्टनर खर्राटे ले लेकर आपको सोने नहीं देते। आइए इस समस्या का आज के इस एपिसोड में समाधान करें। मैं योग गुरु अभिषेक बंसल, आप देख रहे हैं योग है जीवन। शो की शुरुआत करते हैं 3 बार ओम की मधुर वाणी के साथ, ताकि शो हो निर्मल, शो हो मंगलकारी, शो हो स्वास्थ्यवर्धक। मेरे साथ कमर गर्दन सीधी करेंगे, दोनों हाथों को ज्ञान मुद्रा में रखेंगे, मुखमंडल पर एक मंद मुस्कान रखेंगे। वह मन में शांति, वह मन में संतोष, वह मन में सहजता और स्थिरता। लंबी गहरी श्वास भरेंगे। एक बार पुनः। एक आखिरी बार। शांति ही शांति ही शांति ही। सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ओम शांति शांति शांति। धीरे से हाथों को जोड़ेंगे। ये प्रार्थना उस ईश्वर से करेंगे कि यही शांति हमें सोते हुए भी मिले, हमारे पार्टनर हमें शांति प्रदान करें, जो शारीरिक हो, मानसिक हो और आत्मिक हो। धीरे से दोनों हाथों को रब करेंगे। पूरी योगी गोष्मा को अपने हाथों में धारण कर लेंगे और धीरे से अपनी आंखों पर, चेहरे पर, गर्दन पर और पूरे शरीर पर हल्का मसाज करते हुए धीरे से आंखें खोल लेंगे। नमस्कार, मेरा नाम है योग गुरु अभिषेक बंसल। मैं पिछले 12 वर्षों से योग के क्षेत्र में कार्यरत हूँ। देश विदेशों में आज तक ना जाने कितने ही लोगों को योग का ज्ञान दे चुका हूँ, उन्हें उनकी बीमारियों से लड़ने में मदद भी कर चुका हूँ और एक बेहतर जीवन जीने का तरीका भी बतला चुका हूँ। केवल और केवल एक ही उद्देश्य है मेरा कि पूरे विश्व को बताना है कि पहला सुख है निरोगी काया और दूजा सुख है पास हुमाया। उन्हें बेहतर निद्रा दिलाना, उन्हें स्लीप डिसऑर्डर से बचाना, डिप्रेशन से बचाना, एंजाइटी से बचाना, ओवर थिंकिंग से बचाना ही मेरा पर्पस है। और इस ही पर्पस को सॉल्व करने के लिए मैं 10 से ज़्यादा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर एक्टिव रहता हूँ और मैं 200 से 300 बार नेशनल टीवी पर भी प्रसारित हो चुका हूँ। आज इसी श्रृंखला में आपके लिए लेकर आया हूँ एक बेहद महत्वपूर्ण शो, जिसमें हम बात करेंगे कि यदि
आपके पार्टनर स्नोरिंग करते हैं, या फिर यदि आपको मालूम है आप स्नोरिंग करते हैं, क्योंकि आपको कंप्लेंट अपने पार्टनर से जाहिर रूप से मिलती रहती होगी। आपको कभी कभी बीच रात उठा भी दिया जाता होगा कि उठ जाओ, बैठ जाओ, कमरे से निकल जाओ। तो यदि आपके साथ ऐसा कभी हुआ है तो आज का शो है केवल और केवल आपके लिए। स्नोरिंग से हम लड़ने की कोशिश करेंगे, इसे समझने की कोशिश करेंगे, इस समस्या से निजात पाने की कोशिश करेंगे बेहद सरल योग अभ्यास के माध्यम से। तो आइए सूक्ष्म अभ्यासों से इस कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं और ये जान लेते हैं कि जो अब तक हमने मंत्र उच्चारण किए वो भी हमारी स्नोरिंग की समस्या में हमें लाभ देते हैं। ओम का उच्चारण मैं जिक्र कर रहा हूं। जो सूक्ष्म अभ्यास हम अब करेंगे वो भी हमारी स्नोरिंग की समस्या में हमें लाभ देंगे। तो मेरे साथ इन सूक्ष्म अभ्यासों को दोहराएं मेरे पीछे पीछे। मैंने अपनी गर्दन को पूरा राइट साइड पर खींचा है ताकि मेरी ये जो गले की मांसपेशियां हैं ये अच्छे से खींचें और इनमें एक तनाव पैदा हो। और फिर दूसरी साइड पर भी पूरा खींच के रखने की कोशिश अपने आप को, ज्यादा से ज्यादा। और फिर वापस लेफ्ट साइड पूरा खींचे अपने आप को जितना खींच सकते हैं। और बिल्कुल भी कंफ्यूज ना हो कि आपका लेफ्ट या मेरा लेफ्ट। आप अभ्यास पर ध्यान दें, केवल और केवल अपने आप को खींचे अच्छे से। और फिर वापस से आपका लेफ्ट, मेरा राइट। अच्छे से जितना खींच सकते हैं सब अच्छे से जोर दे करके, दबाव दे करके खींचें। और फिर ऊपर की ओर गर्दन को लेकर जाएं, खींचें। इससे आपकी डबल चिन भी गायब हो जाएगी, चेहरे पर भी सुंदरता आ जाएगी। और अब मैं गर्दन को ऊपर खिंचाव बनाए रखते हुए थोड़ा सा लेफ्ट और राइट चलाने का प्रयास करूंगा। ऊपर खिंचाव बनाया हुआ है और फिर 1 2 3 4। आप देखेंगे कि आपको एक लॉक मिलेगा यहां पर, जिस लॉक के बियॉन्ड आप चाह कर भी अपनी गर्दन को और आगे नहीं ले जा पाएंगे। आखिरी बार मेरा राइट, आखिरी बार आपका राइट। और अब मैं गर्दन को पूरा राइट साइड पर ले जाऊंगा और फिर मैं इसे ऊपर नीचे चलाने का प्रयास करूंगा। ऊपर अर्थात और नीचे अर्थात ऊपर नीचे तीसरी बार
ऊपर और चौथी बार नीचे। ध्यान देंगे कि इसमें हमें अपनी ठुड्डी पर ध्यान देना है, अन्यथा अगर आप ठुड्डी का अलाइनमेंट खो देंगे तो आप ऊपर की जगह ये चले जाएंगे, नीचे की जगह ये आ जाएंगे, जो कि नहीं चाहिए। हमें 1 और 2 यही काम चाहिए। अब इसे हम अपनी लेफ्ट साइड पर भी दोहरा लेते हैं। ऊपर, नीचे, ऊपर, नीचे, तीसरी बार ऊपर और तीसरी दफा नीचे। हम गर्दन को सर्कुलर मोशन में घुमाएंगे। यदि आपको सर्वाइकल ना हो तो ही आप गर्दन को नीचे की तरफ ले जाएंगे। एक सर्कल कोशिश करेंगे, मेरी ही स्पीड के साथ चलेंगे, तभी हम क्वालिटी को बहुत अच्छे तरीके से मेंटेन कर पाते हैं, अन्यथा हमारी क्वालिटी काम की कम हो जाती है अगर तेज़ी हम पकड़ लेते हैं तो। मेरे भी 2 सर्कल्स पूरे हुए हैं। अपनी गर्दन के प्रत्येक एंगल को अच्छे से सजगता पूर्वक देखने का प्रयास। मेरे 3 सर्कल पूरे हुए हैं। मैं 3 दूसरी दिशा में भी सर्कल्स लूंगा। मैं 3 इसलिए ले रहा हूं क्योंकि मेरे पास समय बाध्य है। आप इच्छा अनुसार ज़्यादा बार भी अपनी गर्दन को घुमा सकते हैं। और मैं आपको चेतावनी दोहरा देता हूं कि अगर आपको सर्वाइकल की समस्या है तो आप गर्दन को नीचे की तरफ नहीं ले जाएंगे। दो और आखिरी तीसरा। और हम धीरे से पैरों को आगे ला करके इन पैरों को चलाना शुरू करते हैं ताकि लोअर बॉडी में भी थोड़ी ऊर्जा प्रदान हो हमें। आखिर के 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 और 1। ये थे कुछ सूक्ष्म अभ्यास। जान लेते हैं क्या कारण होता है खराटों के पीछे। दरअसल हमारी जो थ्रोट की टिश्यूज होती हैं वो जब अल्टीमेट रिलैक्स्ड होती हैं या ज़रूरत से ज़्यादा रिलैक्स्ड हो जाती हैं, उनमें कसाव ख़त्म हो जाता है, तब इंसान को
खराटे आते हैं। खराटे आने के पीछे मोटापा भी एक कारण हो सकता है। खराटे आने के पीछे सर्वाइकल या फिर नेक पे बहुत ज़्यादा स्ट्रेस होना भी एक कारण हो सकता है। बहुत ज़्यादा फैट होना भी एक कारण हो सकता है। आपका स्लीपिंग पोस्चर भी एक कारण हो सकता है। थायराइड ग्रंथि का डिसबैलेंस या उसका ठीक से काम ना करना भी एक कारण हो सकता है। और आपके अगर बॉडी में ओवरऑल मसल वीकनेस है तो भी आपको खराटे आ सकते हैं। और अगर आपका स्लीप पैटर्न डिस्टर्ब्ड है या फिर आप बहुत ज़्यादा सिर झुका करके पूरे दिन में रखते हैं तो भी आपको खराटे होने की समस्या पैदा हो सकती है। आइए करते हैं कुछ अभ्यास जिससे हम अपने खराटे की समस्या को जड़ से खत्म कर सकें। और आपको सबसे पहले सबसे बेहतरीन आसन दूंगा जो आपके खराटे की समस्या को निश्चित तौर पे ठीक कर सकता है। ऑल्दो देयर इज नो वन स्टॉप सॉल्यूशन, आपको किसी एक चीज पे पूर्णतः रिलाय कभी भी नहीं करना चाहिए। इट इज ऑलवेज अ ग्रुप ऑफ एक्टिविटीज और ग्रुप ऑफ हैबिट्स दैट विल हेल्प यू इन क्योरिंग योरसेल्फ फ्रॉम द रूट्स। तो मेरे साथ अब भुजंग आसन का अभ्यास करेंगे। भुजंग आसन में मेरी गर्दन अच्छे से खिंचती है जिसकी वजह से मेरे जो थायराइड ग्रंथि है और मेरी जो स्नोरिंग की समस्या है उस दोनों में ही मुझे राहत मिलती है। सरलता से आखिर के 10 गिनेंगे, आखिर के 9 गिनेंगे। अपनी गर्दन को ज्यादा से ज्यादा ऊपर की ओर खींचेंगे, अपने आप को देखेंगे, अपने स्ट्रेच को देखेंगे, देखेंगे कि आप इससे बेहतर खींच सकते हैं या नहीं। आखिर के 5 गिनेंगे, ग्लूट्स को टाइट रखेंगे। 4, 3, 2 और 1। धीरे से पिजन पोज में आएंगे। बिल्कुल बेसिक से धीरे से शुरुआत करते हुए धीरे धीरे ऊपर उठेंगे। धीरे से पैर को सीधा करने का प्रयास करेंगे। धीरे से पीछे वाले पैर को मोड़ लेंगे और पैर बदल लेंगे। धीरे धीरे ऊपर उठेंगे, अपनी लोअर बैक को दबाएंगे नीचे की तरफ और पैर को सीधा करेंगे। और फिर पीछे वाले पैर को भी मोड़ लेंगे। यदि चाहें तो इसे हाथ से पकड़कर खींच सकते हैं और धीरे से वापस आ जाएंगे। पर्वत आसन में
आखिर के 10, आखिर के 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 और 1। धीरे से विपरीत नौका आसन में आखिर के 10, 9, 8, ज़्यादा से ज़्यादा गर्दन को ऊपर उठाएंगे, 6, 5, 4, 3, 2 और 1। धीरे से अर्ध शलभासन में आखिर के 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 और 1। धीरे से पैर बदलेंगे। आखिर के 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 और 1। शलभासन पूरा। आखिर के 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 और 1। धीरे से अश्व संचालन आसन की ओर बढ़ेंगे। पहले हम घुटने को नीचे रखेंगे ताकि हम अपनी फ्लेक्सिबिलिटी पर काम कर पाएं। आखिर के 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 और 1। फिर हम टोस का सपोर्ट लेकर इस घुटने को ऊपर उठा देंगे ताकि हम अपनी स्ट्रेंथनिंग पर काम कर पाएं। आखिर के 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 और 1। धीरे से पैर बदलेंगे। पहले घुटना नीचे। आखिर के 10, 9, 8, गर्दन ज़्यादा से ज़्यादा ऊपर, 7, 6, 5, 4, 3, 2 और 1। धीरे से घुटना ऊपर। आखिर के 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 और 1। धीरे से हम सर्प आसन की ओर अग्रसर होंगे। अपने दोनों हाथों को कमर के पीछे बांधते हुए अपर बॉडी और अपने शोल्डर्स को, अपने हाथों को उठाने का प्रयास। आखिर के 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 और 1। धीरे से मैं अपनी बॉडी को साइड वाइज रॉक एंड रोल करना शुरू करूंगा। देखेंगे कैसे। अपने हाथों को कमर के पीछे बांध लिया मैंने और फिर
ये था रॉक एंड रोल का अभ्यास। अब मैं आऊँगा अर्ध धनुरासन के अभ्यास में। मैंने अपने राइट हैंड से राइट पैर को पकड़ के ऊपर की ओर खींचना है। आखिर के 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 और 1। पैर चेंज करेंगे। आखिर के 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 और 1। धीरे से अर्ध धनुरासन से पूर्ण धनुरासन में अग्रसर होंगे। आखिर के 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 और 1। 10 सेकंड का बाल शयन आसन में गैप लेंगे। आखिर के 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 और 1। धीरे से दिशा बदलेंगे। आखिर के 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 और 1। आखिरी मकर आसन का अभ्यास, जिसमें दोनों एड़ियां एक दूसरे की ओर हो और माथा हाथ के ऊपर हाथ, उसके ऊपर माथा हो। इसमें मेरी लोअर बैक बिल्कुल रिलैक्स हो जाए। इसे मकर आसन की स्थिति कहते हैं। आखिर के 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 और 1। धीरे से बैठ जाते हैं। ये थे कुछ आसन जो मैं अपनी स्नोरिंग की समस्या को जड़ से खत्म करने के लिए कर सकता हूँ। और अब इसी श्रृंखला को कंटिन्यू करते हुए आपको काग आसन बताता हूँ। और काग आसन में करेंगे कुछ ऐसा जो निश्चित तौर पे आपकी स्नोरिंग की समस्या को खत्म करने में अत्यंत सहायक सिद्ध होगा। आइए मेरे साथ, मैं आपको थोड़ा सा डायगोनल व्यू दे देता हूँ काग आसन का। हम यहाँ पर सरलता के साथ बैठ करके अब ओम का उच्चारण करेंगे निरंतर, अर्थात श्वास लेंगे, ओम का उच्चारण करेंगे, श्वास पुनः लेंगे, ओम का उच्चारण करेंगे, श्वास पुनः लेंगे, ओम का उच्चारण करेंगे। और ऐसा हम कम से कम 7 बार दोहराएंगे। आप अपने समय के अनुसार ऐसा 11 बार भी दोहरा सकते हैं। और यदि कागासन बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो तो आप एड़ियों के नीचे थोड़ा सा एलिवेशन के लिए टाल या फिर कुशन रख सकते हैं,
अन्यथा आप अपने पैरों में इतना गैप भी दे सकते हैं। आइए हम ओम का उच्चारण शुरू करेंगे। मैंने इसे किया 11 बार। आपसे अनुरोध इसे करें ज़्यादा से ज़्यादा बार। आपसे अनुरोध कि इसे खींचें ज़्यादा से ज़्यादा लंबा। कम से कम 7 बार, उससे कम नहीं फ़ायदा देगा आपको। आइए मेरे साथ वज्र आसन में अपने आप को काउंटर देते हैं। और वज्र आसन में अब मैं अपने हाथों को पीछे रखते हुए बढ़ूंगा योग मुद्रासन की ओर। देखेंगे कैसे। योग मुद्रासन एक बेहद सरल और बेहद उपयोगी आसन, खास तौर पे उन सभी व्यक्तियों के लिए जो स्नोरिंग की समस्या से निजात पाना चाहते हैं। और धीरे से मैं पीछे की तरफ मात्र थोड़ा सा लीन होने की कोशिश करूंगा। दोनों हाथों को रखूंगा ज़मीन पे, चेस्ट को रखूंगा एक्सपैंडेड और गर्दन को फ्री छोड़ दूंगा। आखिर के 10 गिनेंगे, 9 गिनेंगे, 8। ध्यान देंगे कि इसमें स्पाइन पर पूरा ध्यान रहेगा, स्पाइन को सीधा रखने पर पूरा जोर रहेगा। आखिर के 7। अपनी बॉडी को ऊपर की ओर धकेलने की कोशिश, बेशक से उसमें आपके हिप्स भी ऊपर उठ जाएं। आखिर के 5, 4, 3, 2 और 1। यहीं से मैं पूर्व उत्तान आसन की ओर बढ़ूंगा। पूर्व उत्तान पश्चिम उत्तान का काउंटर होता है। इसमें अब दोनों पैर मेरे सीधे हो जाएंगे और मैं दोनों हाथों पर पीछे की तरफ गर्दन करके आखिर के 10 गिनूंगा। बॉडी मेरी बिल्कुल सीधी रहेगी। आखिर के 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
2 और 1। धीरे से वापस आएंगे मेरु वक्र भ्रू नमन आसन में। आखिर के 10 गिनेंगे, 9 गिनेंगे, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 और 1। धीरे से साइड चेंज करेंगे। आखिर के 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 और 1। धीरे से वापस आएंगे और तितली संचालन का अभ्यास करेंगे। आखिर के 10, आखिर के 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 और 1। धीरे से हम कमर के बल पे लेट जाते हैं और अब हम अपने ब्लड को थोड़ा सा अपर टॉर्सो की तरफ लेकर के आने का प्रयास करेंगे। अपने एक पैर को ऊपर नीचे चलाएंगे। आखिर के 10, 9, 8, 7। इससे मेरा रक्त जो है वो मेरे थायराइड ग्रंथि की तरफ बढ़ेगा। मेरी स्नोरिंग की समस्या में भी मुझे आराम मिलेगी और मेरी मांसपेशियां ओवरऑल भी मजबूत होंगी। पैर बदल लेते हैं। आखिर के 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 और 1। धीरे से सुप्त ताड़ासन में बढ़ेंगे, दोनों हाथों को इंटरलॉक करते हुए। आखिर के 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 और 1। धीरे से वापस। ये थे कुछ आसन। PMC हिंदी बदले जीवन।